जय हिंद दोस्तों। देखिए ये जो मेरा कंप्यूटर है जिसको मैंने बिल्ड किया था पेंटियम 4, उसमें फ़ैन में बहुत सारे नॉइज़ आ रही है। देखिए बहुत नॉइज़ आ रहा है, तो चलिए उसको रिपेयर करते हैं। तो ये एक ऐसा सिलाई मशीन का तेल आता है, उसको इसमें थोड़ा सा डाल देना है। थोड़ा सा डालने के बाद इसको नॉइज़ जो है पूरा वो ख़त्म हो गया। मैंने पहले ही थोड़ा सा डाल दिया था। थोड़ी देर ऐसे इसको चला के छोड़ देना है। ये है फ़ैन, देखिए नॉइज़ एकदम ख़त्म हो गया है। तो देखिए फ्रेंड, अब एकदम आवाज़ नहीं आ रहा, नॉइज़ नहीं आ रहा है, एकदम शांत हो गया है। तो कैसा लगा ये वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताएं। चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।